हेलो दोस्तों, मैं पटना से हूँ। ये कॉल ब्यू जेल की है। जैसा कि आप देख सकते हैं, कस्टमर ने फ़ोन करके बताया कि मेरा फ्रिज ठंडा ही नहीं कर रहा था। मैंने वहाँ पे फ्रिज को उनका डायग्नोस किया। डायग्नोस करने के बाद इनका कंप्रेसर ही डेड था। मैंने कस्टमर को बताया, जैसा कि कस्टमर ने मुझे बताया कि ये एक साल पहले कंप्रेसर चेंज हो चुका था। ये दूसरा कंपनी का एलजी का लगा हुआ था और एक साल बाद ही इनका कंप्रेसर ख़राब हो चुका था और कस्टमर का डिमांड था गोदरेज का ही लगाने के लिए। मैंने वैसा ही किया, गोदरेज का ही लगा दिया था। और जैसा कि आप देख सकते हैं, इनका कूलिंग भी कर रहा था, आइस भी जमना शुरू हुआ। कस्टमर को भी देखा है, कस्टमर 65 भी थे। और मैं पटना से हूँ, रिपेयरिंग करता हूँ एसी, वॉशिंग मशीन, गीजर। मेरे इस चैनल पर नंबर भी होगा, उससे कांटेक्ट कर सकते हैं मुझसे।